ओके वीडियो तो सब एडिट कर लेते हैं, बट सबसे बड़ा मसला कि भाई साउंड इफेक्ट्स कहाँ से निकालें। वेल आपकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन ये एक वेबसाइट है। गूगल पर जाओ और इस वेबसाइट को सर्च करो। यहाँ पर आप लोग को जो भी साउंड इफेक्ट चाहिए आप लोग उसका नेम यहाँ पे सर्च करना है। आप लोग यहाँ से साउंड इफेक्ट को प्ले करके सुन सकते हैं और यहाँ से डाउनलोड वाले बटन पे क्लिक करके आप लोग उसको इजीली डाउनलोड भी कर सकते हैं। और यहाँ पर आप लोग को कैटेगरीज के हिसाब से भी साउंड इफेक्ट्स मिल जाएंगे। अब देर किस बात की है, जाओ जाके इस वेबसाइट को ट्राई करो और टेक ब्रो को फॉलो करना मत भूलिएगा।